हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे आप लोग। और ब्लॉग की शुरुआत अब हुई है। शाम के बज गए हैं 4:30। सिमू को अभी ट्यूशन छोड़ के आई हूँ और आज ऊपर छत पे काम चल रहा है, तो आपको दिखाते हैं। मुझे भी नहीं पता किस जगह का काम हो रहा है, शायद बाथरूम का हो रहा है। तो चलो चलते हैं अपन ऊपर और देख के आते हैं आज क्या क्या काम हो रहा है। और ससुर जी आज घर पे नहीं है, सिमू के पापा भी घर पे नहीं है और चाय बना के दे दी है 2 बार। तो यहाँ एक ये बाथरूम बना हुआ है काफ़ी बड़ा सा। इसमें जो है अभी इसको तैयार नहीं करवाएंगे, सिर्फ इसका प्लास्टर करवा के रख रहे हैं। और उधर जो है वो झोपड़ी तैयार हो रही है, उसके अंदर वाला प्लास्टर हो रहा है। ऊपर आज यही काम हो रहा है। तो अभी आए हैं स्टेडियम पार्क और पवन आने वाली है यहाँ पर, और पवन के बच्चे तो आ चुके हैं। और उसके बाद जाना है सिम्मू को लेके मम्मी के घर भी जाना है। मम्मी का फ़ोन आया था, बोल रही थी तबीयत ठीक नहीं है, तो मैं सोचा मिल के आ जाएंगे। तो इस तरह से। और आप लोग ब्लॉग देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए। पूरे आपको दिखा रही हूँ बैक साइड क्या क्या है। शाम के टाइम यहाँ पर काफ़ी लोग आते हैं, अभी धीरे धीरे आएंगे, अभी तो इतने नहीं आए। तो यहाँ एक्सरसाइज हो रही है और हम बैठे हैं पसर के और खेल जाते हम एकदम पसर के बैठते हैं, कोई एक्सरसाइज वगैरह कुछ नहीं करते हैं और सोचते हैं कि पतले हो जाए बैठे बैठे। मुझे लगता है मैं पतली हूँ भाई, बस कर दो इतना झूठ नहीं बोलना है अपन को। पतले वतले तो नहीं है, लेकिन थोड़े हेल्दी है यार, इतना नहीं यार। फैट लूज करना चाहिए अपन को। तो ये हाल है। और मन को धोखा दे रहे। बाकी वेट लूज करने की सच में ज़रूरत है, लेकिन कैसे करें, क्योंकि ये वाले जो आवाज़ नहीं आ रही मैं उस आवाज़ का वेट करी, जब मेरे अंदर से आवाज़ आएगी बस अब तू कर तो इसके जब अंदर से आवाज़ आएगी तब ये करेगी। और मेरे अंदर से एक बार आवाज़ आई थी, मैं पतली हुई थी और फिर जो है आवाज़ बंद हो गई, क्योंकि सब ने ये बोलना शुरू कर दिया कि ये क्या हो गया है, ये इतने पतले क्यों हो गए हो, ये अच्छे नहीं लग रहे हो, ये वैसे नहीं लग रहे हो। मैंने कहा छोड़ो भाई, इस आवाज़ को यहीं एंड करो और अपना खाना पीना शुरू करो। क्या बनाया? भिंडी और कड़ी की सब्जी, और साथ में देखो क्या देख रहे हैं, पता नहीं देखते रहते। तो यहाँ ये 2 लड़के जो है वो मेरी बहन के हैं। खाना खाएगी या बाद में खाएगी? ये अभी कुछ खा के आइए और दिखाते आपको रसोई का माहौल। वीडियो चालू हो चुका है, सावधान इंडिया। रोटी बना रोटी तो यहाँ सब्जी बनाई है भिंडी की, काफ़ी सारे प्याज डाले गए इसमें, और थोड़ी सी कड़ी बनाई थी ताकि जिनको भिंडी नहीं भा रही है वो कड़ी खा लेंगे। और रोटी बना रही है मेरी बहन। और ये कुछ कपड़े लेके आई थी, तो मेरे को दिखा रही थी कि ये वाले कपड़े लेके आई हूँ। तो मम्मी को तो पसंद नहीं आए ये कपड़े। मम्मी बोल रही थी चेंज करवाना। अब चेंज करवाने के लिए मुझे बोला है। पहले तो मेरे को बोला कि तू चली जाना, लेकिन फिर मैंने कहा अब देख, मेरे को पता नहीं चलता तुम्हें कैसे पसंद आएंगे, साथ में चल लेना, मैं साथ में चल लूँगी। और यहाँ मम्मी देखो, तो इस तरह से बर्तन को पूरा साफ़ करके कौन खाता है बताओ। तो ये ड्रेसेस चेंज करवाने के लिए जाएंगे, कब जाएंगे कुछ पता नहीं है। और अभी फिर बाद में मैं आ गई थी घर पर, और ये है सेकंड डे। और सेकंड डे जो है ये नाश्ता लेके आए सिम्मू के पापा बाहर से। सिम्मू को बहुत पसंद है ये छोले और इस तरह से पराठे, और साथ में बूंदी वाला जो दही है ना वो वाला। और बूंदी वाला दही मैं भी बनाती हूँ घर पे, लेकिन कम, मतलब कभी कभी बनाती हूँ, हमेशा नहीं बनाती हूँ, कभी कभी बनाती हूँ। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। बहुत दिन हो गए और कुछ बातें भी नहीं की है। और आज सुबह सुबह जो है नाश्ता लेके आए सिम्मू के पापा बाहर से। 2 दिन जोधपुर गए हुए थे और जोधपुर से अब वापस आए हैं। और अभी सुबह सुबह का टाइम है और मैंने सोचा कि व्लॉग की स्टार्टिंग कर दी जाए क्योंकि 1-2 दिन से व्लॉग डाला नहीं है। तो और सिम्मू के पापा कहाँ हैं अभी दिखाती हूँ। आज घर पे है। सिम्मू अभी तक सो रही है, 9:30 बज गए, अभी तक सो रही है। बिट्टू उठ जा। नाश्ता आ गया बेटा। तो ये रहे सिम्मू के पापा, 2 दिन से जोधपुर से अब आए। क्या किया जोधपुर में?
क्यों गए थे? हेलो, गुड मॉर्निंग। जोधपुर मेरे 2 दिन की ट्रेनिंग थी। ट्रेनिंग का विषय था मोटिवेशनल वर्क कल्चर। मतलब जो हमारा वर्किंग प्लेस है, जो हमारा कार्यस्थल है, वहाँ पर किस तरह से हम प्रोफेशनल तरीके से अपने काम को करें। मतलब जो काम हमारे संस्थान में है, उस काम को बोरियत के साथ ना करके इंटरेस्टिंग फनी वे में करे और उस काम को बर्डन फनी नहीं करना, इंटरेस्टिंग। हाँ, मतलब वही बोर ना हो, भार ना लगे, वो काम हमें बर्डन ना लगे, इस तरीके से मतलब कैसे काम किया जाता है। तो वही हमें मोटिवेट किया गया वहाँ, है ना। तो भाई आप काम के प्रति उत्साह रखें। बुला रहे कोई? हाँ आओ। एक्चुअली चाय बनानी है, बाहर बनाएंगे। तो मतलब लेकिन कार्यस्थल पर किसी काम को प्रोफेशनल तरीके से कैसे करें, क्योंकि हमारे वर्किंग प्लेस पे कई कर्मचारी होते हैं, कई लोग कामचोर होते हैं, कई काम के प्रति कर्मठ होते हैं, डेडिकेटेड होते हैं, और कई लोग बिल्कुल काम से जी चुराते हैं। तो हमारे को वहाँ काफ़ी अच्छे से बताया गया कि काम कैसे किया जाता है, काम में कैसे कोऑर्डिनेशन होता है स्टाफ के बीच, कैसे तालमेल स्थापित करके, समन्वय स्थापित करके हम अच्छी सर्विस वर्किंग प्लेस में कस्टमर्स या जो काम करवाने के लिए आते हैं उन्हें दे सकते हैं। तो काफ़ी फ़ायदेमंद, काफ़ी ज्ञानवर्धक ट्रेनिंग रही है। वो तो ठीक है, लेकिन 2 दिन तुम गए जोधपुर, मेरे काम जो अधूरे रह गए वो ये भी हमें सिखाया गया कि घर में या ऑफिस में या समाज में किस तरह से कामों को अंजाम देना चाहिए। तो अभी मैं तुम्हें भी काफ़ी चीज़ें सिखाऊंगा। नहीं, मुझे नहीं सीखनी है। एब्सेंस में क्या करना, और मैं साथ हूँ तब भी तुम्हें किस तरीके से मेरे काम में हेल्प करनी है, या तुम्हें तुम्हारे कामों में मेरी हेल्प कैसे लेनी है। मैं तो सारे काम में हेल्प करती हूँ। तुम्हारे खाना बनाते हो, 80-20 का सब्जी बनाते तो भी मैं चॉपिंग वगैरह करके 20% का सिद्धांत बताया था उन्होंने। तो उसके अनुसार है कि 20% लोग जो होते हैं ना, वो 80% काम करते हैं, और जो 80% लोग होते हैं ना, वो सिर्फ काम का 20% ही करते हैं। तो मतलब बड़ी अच्छी बातें बताई थी, मतलब मज़ा आ गया 2 दिन। आई एंजॉयड माई ट्रेनिंग देयर। अच्छा, यस। हमारी याद आई कि नहीं? ओके, अब चाय बनाता। याद आई कि नहीं आई? ओह माय गॉड, रो के बुरा हाल हो गया। चाय बना रहे हो क्या? हाँ, चाय बना। ठीक है, तो सिमू पापा बनाएंगे चाय, बाहर से आवाज़ आई है, और मैं कर रही हूँ अपने नाश्ता। 2 दिन मेरे काफ़ी काम जो है वो मुझे खुद को करने पड़े। वैसे ये काफ़ी हेल्प कर देते हैं मेरी, जैसे चाय बना देना, कभी सब्जी बना देना, ये 2 काम ही करते हैं। वैसे सब्जी बनाना, चाय बनाना, और भी जैसे बाहर के कुछ काम होते हैं ना, जैसे सब्जी वगैरह लेके आना। वैसे सब्जी काफ़ी सारी रख के गए थे, लेकिन हमने खाई नहीं है वो सब्जी, अभी भी पड़ी है। ग्वारफली मैंने कल बनाई थी, लेकिन हमारी सिम्मू ने ग्वारफली कल बनाई थी, सिम्मू नहीं खाती है। और एक पड़ी है लौकी, वो हम में से कोई नहीं खाता है, तो उसको दाल के साथ बना देंगे आज या कल, है ना, ऐसे करके। तो दोस्तों व्लॉग को करते यहीं पे एंड, देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए। बाय बाय।